हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। गाइस आज ये पानी वाला जो टंकी है ना, ये जल नल योजना वाला जो टंकी है, आज वो ख़राब है। तो उसको जो है गाइस बनाने जा रहे हैं गाइस। तो आप लोग वीडियो पे बने रहिएगा और सारा प्रोसेस आप लोग को दिखाएंगे गाइस कि ख़राब क्या है। और आप लोग भी वो देख के सीख सकते हैं गाइस कि कैसे बनाना है। तो गाइज़ आप लोग देख सकते हैं, देखिए आप लोग को दिखा रहे हैं गाइज़। तो सिस्टम रेडी, मतलब ये ऑन नहीं हो रहा है, देख रहे हैं आप लोग, ये ऑन नहीं हो रहा है। रेड बत्ती जलेगा इस पर और इसमें ग्रीन बत्ती जलेगा ऑन होने के बाद, ठीक है। तो गाइज इसको खोल के देखते हैं गाइज, इसका अंदर क्या हुआ है नहीं हुआ है। तो ऐसा अनुमति नहीं देता है गाइज अभी का। ये कंट्रोलर जो है आपका वारंटी पीरियड में है, तो आप इसको खोलने का प्रयास ना करें, नहीं तो आपको बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा। क्योंकि अभी जब वारंटी पीरियड में है तो नया आके कंट्रोलर लग जाएगा, इसलिए इसको खोलते नहीं है। तो गाइज ये कंट्रोलर दूसरा स्ट्रक्चर का खोल के लाए हैं गाइज। कंट्रोलर सही है, वो कंट्रोलर अभी जो खोले हम लोग वो ख़राब है। देखिए वहाँ रखे हैं इसको, भी चल गया इसमें। सिस्टम ऑन है और इसमें पानी जा रहा है ऊपर, आवाज़ सुन सकते हैं। ये है यहाँ के ग्रामीण, सारे लोग यहाँ के देख रहे हैं। देखिए इसको बंद कीजिए इसको। परेशानी ये कंट्रोलर ख़राब के चलते ऐसा हो रहा है। अब उसका अंदर क्या ख़राब है पता नहीं, शॉर्ट मारा था, हेवी शॉर्ट मारा था, जिसके कारण पैनल ख़राब हो सकता था, सोलर पैनल। इसमें नया कंट्रोलर लेके आए हैं गाइज, और देख सकते हैं पुराना जो ख़राब हो गया है ये ग्रामीण भाई धरे हुए हैं, और एक ग्रामीण भाई का वीडियो बनाया जा रहा है, देख सकते हैं आप लोग। और इसी गांव में वायरल हुआ था, वीडियो बना के वायरल किया गया था, जिस कारण कार्रवाई हुआ। और आज हम लोग कंट्रोलर नया लगा दिए हैं। अरे पुराना कंट्रोलर को लेके जाएंगे और ये रांची चला जाएगा। नया कंट्रोलर ला के लगाए हैं गाइज, आप लोग देख सकते हैं। देखिए ये दूसरा वाला कंट्रोलर है जो डिस्प्ले वाला कंट्रोलर है, इसमें सारा जानकारी रहती है गाइज। तो ये इसको नया ला के लगा दिए हैं गाइज, उसको बदल के ले जा रहे हैं गाइज। तो वीडियो आप लोगों को कैसा लगा, आप लोग लाइक और सब्सक्राइब करके शेयर कर लीजिएगा गाइज। पूरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू।